शाम 9 बजे जो आप स्क्रीन पे पिक्चर देख रहे हैं, द टू ग्रेट एक्टर एंड एक्ट्रेसेस, फीमेल एक्टर हैं एक्ट्रेस आशा पारेख जी और उनके साथ हैं शमी कपूर, जिनको जंपिंग जैक भी कहा जाता था और हमेशा उछलते कूदते रहते थे, और रफ़ी साहब की आवाज़ बहुत ही सूट करती थी इनकी शख्सियत पे, इनकी पर्सनैलिटी पे। और जब रफ़ी साहब दुनिया से कूच कर गए तो लोग अक्सर इनसे कह, जब फर्स्ट टाइम इनको ये न्यूज़ दी गई तो ये कहा गया कि जमील जी आपकी आवाज़ चली गई, तो इन्हें बड़ा ताज्जुब हुआ कि मेरी आवाज़ चली गई। फिर उनको बाद में पता चला कि रफ़ी साहब इस दुनिया में नहीं रहे, तो रफ़ी साहब से इनकी एसोसिएशन बहुत पुरानी रही। यह है फिल्म जवां मोहब्बत से दिया गया एक खूबसूरत दिलकश गीत, जिसके मौसिकार हैं शंकर जयकिशन और जिसको गाया है रफ़ी साहब। इसकी शायरी बड़ी उम्दा है, सुनने से ताल्लुक़ रखती है, और रफ़ी साहब की आवाज़ बाकमाल सिंगर। पेश खिदमत है। जब मोहब्बत जवान होती है, हर अदा एक जुबान होती है, जब मोहब्बत जवान होती है, हर अदा एक जुबान होती है, तुम जहाँ प्यार से कदम रख दो वो जमी आसमान होती है, जब मोहब्बत जवान होती है, हर अदा एक जुबान होती है, कुछ कहो तो कहा नहीं जाता, दर्द दिल का सहा नहीं जाता, बिन तुम्हारे रहा नहीं जाता, हाय मुश्किल में जान होती है, जब मोहब्बत जवान हो है, हर अदा एक जुबान होती है, हल्का हल्का सुरूर रहता है, दिल तो मस्ती में चूर रहता है, बात जो भी कही नहीं जाती वो नजर से बयान होती है, हर अदा एक जुबान होती है, ऊंचे ऊंचे में हंस रहे हो तुम, इन ख्यालों में बस रहे हो तुम, यूं मेरे दिल में छुप रहे हो तुम, जैसे मुरली में तान हो है, जब मोहब्बत
होते हैं हर दकिक जुबर तुम जहाँ प्यार से कदम रख दो वो जमीन आसमान होती सामने। ये वो गीत दिलकश गीत रफ़ी साहब ने बहुत ही एक्सप्रेसिव वे में गाया है और बड़ा दिल से गाया है। और शम्मी कपूर साहब ने उसी तरह से गीत पे एक्टिंग की है। इसकी पिक्चराइजेशन बड़ी खूबसूरत है। एक्ट्रेस तो आप देख ही रहे, इतना खूबसूरत आयशा जी, आशा पारेख। और ये फिल्म बहुत सुपर डुपर हिट रही, खासतौर पर अपने गानों की वजह से, जिसमें ये गाना बहुत हिट रहा। अब मैं जानना चाहूँगा कि आपको कैसा लगा, अपने कमेंट्स दीजिएगा। और अगर हो सके तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, क्योंकि आप लोग तो यू पीपल आर म्यूजिक लवर्स आई नो। तो लिहाजा अपना खास ख्याल रखिएगा। और दैट्स ऑल फॉर दिस टाइम। Until next time, till we meet again, it's goodbye. Bye bye.